ओ नादान स्त्री, सुन रही हो खामोश दबी आहट उस प्रचंड चक्रवात की, बेमिसाल है जिसकी मारक क्षमता, जो बढ़ रहा तुम्हारी ओर मिटाते हुए तुम्हारे नामो निशा। जानती हो गुम हो जाती है समूची सभ्यताएं और कैलेंडर पर बदलती है सिर्फ तारीख। क्या बहाए थे आंसू किसी ने मेसोपोटामिया के लिए, या सिसका था कोई बेबीलोनिया के लिए? क्या फर्क पड़ेगा यदि एक दिन दर्ज हो जाएगी एक और विलुप्त प्रजाति इतिहास के पन्नों में? तुम्हारे लहू से सींची गई इस दुनिया में यूं ही गहराता रहेगा लिंग अनुपात, और इतिहास दर्ज करता रहेगा दिन, महीने, साल और दशक। सुनो, तुम साफ कर दी जाती रहोगी सफेद पोसों के कुर्तों पर पड़ी गंदगी की तरह। सुनो, आधी दुनिया तुम्हारे सीने पर ठोकी जाती है सदा, तुम्हारे ही ताबूत की कीलें, और तुम गाती हो सौहर, रखती हो सतिये, बजाती हो जोर से थाली, मनाती हो जश्न अपने ही मातम का, और भूल जाती हो कि एक दिन मंद पड़ जाएंगे वे स्वर, क्योंकि बच्चे माँ की कोख से जन्मते हैं। नहीं बना पाएंगे वे ऐसे कारखाने जहां खत्म हो जाती है जरूरत एक औरत की। क्यों उन आवाजों में अनसुनी कर देती हो दबा दी गई वे अजन्मी चीखें, जो कभी गाने वाली थीं झूले पर तीज के गीत? महसूस करो उस अजगर की सांसें जो सुस्ताता है तुम्हारे ही बिस्तर पर, तुम्हारी ही शकल में, और लील लेता है तुम्हारा ही समूचा वजूद धीरे धीरे। तुम्हारी हर करवट पर घटती है तुम्हारी ही गिनती। क्यों बन जाती हो सहारक अपने ही लहू की? दर्ज करो कि कभी भी विलुप्त नहीं होते भेड़ों की खाल में छिपे भेड़िए और लकड़बग्घे, और भेड़ें यदि सीख लेंगी चाल का बदलाव, तो एक दिन गायब हो जाएगा उनके माथे से सजदे का निशान। तुम्हारी आत्मा में सेंध लगा, तुम में समाती और तुम्हें मिटाने का ख्वाब पालती, हर आवाज बदलनी चाहिए उस उपजाऊ मिट्टी में, जिसमें जन्मेगी वे आवाज जो गाएंगी हर साल, अब के बरस भेज भैया को बाबुल।